दोस्तों ये लोग अपने खेत की सफाई कर रहे होते हैं, तभी लोगों को मिलता है यहाँ से एक बड़ा सा पत्थर, और इस पत्थर के नीचे से किसी के रोने की आवाजें आ रही थी। फिर ये लोग इस छोटे होल में से पानी को डालते हैं, तभी पूरे पानी अंदर चला जाता है और पता चलता है कि यह होल बहुत बड़ा है। फिर इस पत्थर को रस्से से बांधा जाता है और ट्रैक्टर की मदद से खींच के यहाँ से इस पत्थर को हटाया जाता है, जिसके बाद यहाँ पर मिलता है एक बहुत ही बड़ा गड्ढा, और इस बड़े से गड्ढे में था कुछ ऐसा। उसे देखने से पहले अगर आप एक क्यूट बॉय हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आप एक गधा हो तो फिर तो रहने दो। जिसके बाद ये आदमी इस गड्ढे में उतर जाता है और फिर इस बॉक्स को रस्सी से बांधकर ऊपर खींच लेते हैं। और जब इस बॉक्स को खोला गया तो ऊपर तो कुछ रेड कलर का कुछ इस तरीके से था। फिर ये लोग इसमें आग को लगा देते हैं, जिसके बाद ये रेड तरह के लिक्विड पूरी तरीके से खत्म हो जाता है, और फिर ये लोग इस बॉक्स को खोलते हैं तो इसमें निकलते हैं सोने के कई सारे सिक्के।